धोखा देने वाले को उस वक्त ऐसा लगता है जैसे उसने सारा जग जीत लिया, लेकिन ऐसा है नहीं। और ख़ास बात यह है कि धोखा भी ज़्यादातर वही लोग देते हैं जो दिल के बेहद करीब होते हैं। ऐसे लोगों को ही आस्तीन का सांप बोला जाता है। लेकिन याद रखना, धोखा खाने वाले के तो कभी ना कभी मुश्किलों के घाव भर भी जाते हैं, लेकिन धोखा देने वाले को उसकी करनी का फल अवश्य मिलता है। और ये फल उसको समय देता है। समय की मार उस व्यक्ति पर ऐसी पड़ती है, शास्त्र कहते हैं कि वो 10 दिशाओं में घूमता है, लेकिन उसको कहीं भी न कोई आशा मिलती है, न उम्मीद मिलती है, और वो कहीं का भी नहीं रहता।